बच्चों, ये देखो एक्सकवेटर। एक्सकवेटर को हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। ये जमीन खोदने के काम आती है। बच्चों, ये देखो बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। ये मिट्टी हटाने के काम आता है। बच्चों, ये देखो क्रेन। क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। ये भारी सामान उठाने के काम आती है। बच्चों, ये देखो डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। ये मिट्टी और पत्थर ढोता है। बच्चों, ये देखो सीमेंट मिक्सर। सीमेंट मिक्सर को हिंदी में सीमेंट मिक्सर कहते हैं। ये सीमेंट और रेत मिलाता है। बच्चों, ये देखो रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। ये सड़क को समतल बनाता है। बच्चों, ये देखो बैकहो लोडर। बैकहो लोडर को हिंदी में बैकहो लोडर कहते हैं। ये खुदाई और उठाने दोनों काम करता है। बच्चों, ये देखो लोडर। लोडर को हिंदी में लोडर कहते हैं। ये मिट्टी उठाने के काम आता है। बच्चों, ये देखो फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट को हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। ये भारी सामान उठाता है। बच्चों, ये देखो ग्रेडर। ग्रेडर को हिंदी में ग्रेडर कहते हैं। ये सड़क को सीधा करता है। बच्चों, ये देखो एस्फाल्ट पेवर। एस्फाल्ट पेवर को हिंदी में डामर बिछाने वाली मशीन कहते हैं। ये सड़क बनाने के काम आती है। बच्चों, ये देखो टावर क्रेन। टावर क्रेन को हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। यह ऊंची इमारतों में काम आती है। बच्चों, ये देखो कंक्रीट पंप ट्रक। कंक्रीट पंप ट्रक को हिंदी में कंक्रीट पंप ट्रक कहते हैं। ये कंक्रीट ऊपर तक पहुंचाता है। बच्चों, ये देखो ट्रेंचर। ट्रेंचर को हिंदी में खाई खोदने की मशीन कहते हैं। ये जमीन में खाई बनाता है। बच्चों, ये देखो स्किड स्टीयर लोडर। स्किड स्टीयर लोडर को हिंदी में स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं। ये छोटी और ताकतवर मशीन होती है। बच्चों, ये देखो ड्रैग लाइन एक्सकवेटर। ड्रैग लाइन एक्सकवेटर को हिंदी में ड्रैग लाइन खुदाई मशीन कहते हैं। ये बड़ी खुदाई में काम आती है। बच्चों, ये देखो पाइल ड्राइवर। पाइल ड्राइवर को हिंदी में खंभा गाड़ने की मशीन कहते हैं। ये जमीन में खंभे डालता है। बच्चों, ये देखो कंक्रीट ट्रक। कंक्रीट ट्रक को हिंदी में कंक्रीट ट्रक कहते हैं। ये कंक्रीट ले जाता है। बच्चों, ये देखो व्हील ट्रैक्टर स्क्रेपर। व्हील ट्रैक्टर स्क्रेपर को हिंदी में मिट्टी खुरचने वाली मशीन कहते हैं। ये जमीन को समतल करता है। बच्चों, ये देखो कंपैक्टर। कंपैक्टर को हिंदी में कॉम्पैक्टर कहते हैं। ये मिट्टी को दबाता है। आज हमने 20 कंस्ट्रक्शन वाहनों के नाम सीखे। आपको इनमें से कौन सा वाहन सबसे ज्यादा पसंद आया? बताइए।